क्या आपके शहर या कस्बे में भारी वर्षा और तूफान आने से बाढ़ का खतरा बना रहता है? तो ध्यान रहे, कूड़ा, कचरा और प्लास्टिक सड़क पर नहीं, कूड़ेदान में ही फेंकें। खासकर बरसात से पहले नाले नालियों को जरूर साफ करवाएं। जब तूफान, भारी वर्षा या बाढ़ के संकेत हों, तो खाना पीना और जरूरी सामान के साथ घर पर रहें और रेडियो टीवी पर आ रही जानकारी के प्रति सचेत रहें। अनुरोध है कि धैर्य बनाए रखें। आपके हित में तत्पर, एनडीए में।